जानवरों से जुड़े कुछ रोचक तथ्य। बत्तख अपना सर हिलाए बगैर नहीं चल सकती है। उल्लू अपना सिर 270 डिग्री तक घुमा लेता है। सबसे छोटी चिड़िया हमिंग बर्ड क्यूबा में पाई जाती है। कुत्तों में 7 प्रकार के ब्लड ग्रुप पाए जाते हैं। ब्लू व्हेल बिना खाए 6 महीनों तक जिंदा रह सकती है। ऊंट बिना पानी पिए 27 दिनों तक जीवित रह सकता है। टेरेंटुला मकड़ी बिना खाए 2 साल से अधिक समय तक जीवित रह सकती है। मच्छरों में केवल मादा मच्छर ही हमें काटती है। उसके बाद में समुद्री केकड़ों का दिल उनके सिर में होता है। एक दिन में जिराफ केवल 1 घंटा ही सोता है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए मेरा चैनल केम गैलरी लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।